बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद इमरान नसीम। पटवारी की सीटें आई हुई हैं, इसके लिए टेस्ट वगैरह हो रहे हैं। तो सबसे पहले इसका जो टेस्ट है वो होगा कंप्यूटर का, टाइपिंग, इंग्लिश की टाइपिंग होगी। तो उसके लिए मैंने कहा आपकी रहनुमाई कर दूँ, जिन चीज़ों का मुझे पता है आपको बता दूँ कि इंग्लिश की जो टाइपिंग है उसका क्या तरीक़ेकार होगा और कैसे वो टेस्ट लेंगे। तो ये होगा कि 40 पर मिनट्स स्पीड मांगी उन्होंने, और ये 2 मिनट का भी हो सकता है और 5 मिनट का भी हो सकता है। ये टाइपिंग कंप्यूटर पे लेंगे। तो पैरा जो है वो अपनी मर्ज़ी से भी ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपने ये करना है कि सबसे पहले जाके उधर पासवर्ड देंगे, आपने वो पासवर्ड लगाना है। पासवर्ड लगाने के बाद आपका जो है टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो आपने सबसे पहले अपना कीबोर्ड चेक कर लेना है कि उसका जो बटन है कोई ख़राब ना हो, और उसके बाद फिर आपने घबराना नहीं है, तसल्ली के साथ, खौफ ज़दा नहीं होना। स्टार्टिंग में आराम से करेंगे और दरमियान में ख़ुद ब खुद आपकी स्पीड जो है वो ज़्यादा होती जाएगी। अगर आपने स्टार्टिंग में ही गलत करना शुरू कर दिया तो आप पज़ल हो जाएंगे। बिल्कुल आपने खौफज़दा नहीं होना, आराम आराम से अपना जो टारगेट है उसको पूरा करना है। बाकी दुआएं मेरी आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। अगर आपका रिज़्क़ इस जॉब में लिखा है तो वो आपको इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा, वो कोई भी आपसे छीन नहीं सकता। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।